अस्सलाम वालेकुम guys, this is सुलेमान अहमद and I'm back with another video. आज मैंने मंगवाया था अमेज़ोन से दिस लाइटनिंग जैक अडाप्टर फॉर आईफोन। आपको पता है कि जो आईफोन में आप ये वाले जो हैंड फ्रीज हैं ये नहीं लगा सकते, ये वाले। तो ये जो जैक होता है आईफोन में नहीं जाता, तो इसका अपना चार्जर होता है, तो वो एक ही पोर्ट होती है आईफोन में। तो मुझे वॉइस रिकॉर्ड करनी थी क्योंकि जो है वॉइस क्वालिटी अच्छी नहीं आ रही थी कुछ दिनों से। तो मैंने सोचा कि हैंड्स फ्री यूज़ करते हैं तो मे भी इम्प्रूव हो जाए क्वालिटी। तो एयरपॉड्स तकरीबन आते हैं, वो जो वायरलेस होते हैं एयरपॉड्स जो एप्पल के, वो आते हैं अराउंड 100 यूरोज़ 150 यूरोज़। तो मैंने सोचा कि फ़र्स्ट गिव इट अ ट्राई टू दिस वन। दिस कॉस्ट मी ओनली 10 यूरोज़। So this is from Apple. These are the original. This is the original jack adapter. So I'll try this one first. So this cost me around 10 euros. तो अगर तो ये काम करता है तो then it's good. तो अगर ये काम नहीं करता तो then I'll buy the second option, or either AirPods or the Rode mic, the Rode headphones, which are good actually for recording the video and audio quality will be improved. सो या इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, फिर आपको दिखाता हूँ कि ये कैसा चलता है। फिर जब मैं इसके साथ ये लगाऊंगा तो देन यू कैन फाइंड द डिफरेंस ऑल गाइस कि डिफरेंस आया कि नहीं आया। देन यू कैन टेल मी ऑन द कमेंट्स। तो फर्स्ट अनबॉक्स दिस वन। दिस इज़ लाइक दिस। वी हैव सस्ता ही आया 10 यूरो का, तो ट्राई करना बनता है। और ये जो बाय द ग्लासेस जो है ये जस्ट फॉर द ब्लू लाइट के लिए है, ये नज़र के अन के नहीं है। तो आई एम गुड विद इट विदाउट इट आल्सो। सो हाँ, ये देखें यहाँ पे इस तरह है ये, और ये यहाँ से आईफोन का है आगे से। तो बहुत डजंट लुक लाइक इट कॉस्ट 10 यूरोज़ पाकिस्तानी अराउंड 2200 2300 रुपया। सो जब हम यहाँ आते हैं हर चीज़ को कन्वर्ट करते हैं यूरोज़ को रुपीज़ में, फिर हमें महंगा ही लगता है। विदाउट इट इट्स गुड। सो लेट्स ट्राई। अगर हमें ये पर कुछ पैसे बचा दे तो इसमें ये जाएगा ऐसे। और मैं अभी इसको आईफोन में लगाता हूँ, फिर मैं बोलता हूँ, तो देन यू कैन मे बी होपफुली विल फाइंड अ डिफरेंस। ओके लेट गो। Now this voice is coming from these hand frees from Apple। ये जो हैंड फ्री ये भी एप्पल की ही हैं बाय द वे। तो एप्पल की हैंड फ्री हैं, एप्पल का वो जैक मंगवाया और एप्पल का आईफोन है। तो एप्पल तो होता ही, आईफोन तो होता ही एप्पल का है। तो होपफुली मैं भी अपनी खुद भी सुनूंगा ऑडियो, होपफुली इट विल वर्क बेटर। मैंने अब जस्ट इसको अभी आपके सामने अनबॉक्स किया है, लाइटनिंग जैक अडाप्टर फ्रॉम एप्पल। तो अगर ये काम करेगा तो इट्स गुड। इफ़ नॉट आई go to second option, buying either the Rode mics or AirPods. Yeah, so I'm just like moving towards more production quality right now. आप hopefully in future आपको बेहतर videos मिलेंगी। और yeah, this is it. This was the normal unboxing video as usual, and I'll see you in the next video. Take care. Salman Ahmad signing off. Allah Hafiz.